We have a very exciting panel with us today. The first speaker that we have with us is Dr. Lakshmi Lingam. She's the Dean and Professor of the School of Media and Cultural Studies in TIS Mumbai. Ye Deputy Director bhi reh chuki hain TIS Hyderabad ki from May 2011 to 2016. In this position, she provided leadership in envisioning a new campus, but she's also a very, very well-known gender specialist. She was an international scholar, Fulbright New Century Scholar during 2004-05 and a Nehru Fulbright Fellow in 2015. In addition to her outstanding teaching and research activities, she's also been a member of the National Resource Group of the Government of India, the Mahila Samakhya Program on Women's Empowerment under the Ministry of HRD. And she's worked with, on gender mainstreaming activities of multiple government departments. So Lakshmi ji, really a very, very warm welcome to you and thank you for joining the panel. Next up, we have Sejal Dunn. She's a feminist activist. She serves as the executive director of Anandi, which is a feminist collective. She's been working with tribal and marginalized women in Gujarat since 1995. She also anchors and works as a practice lead on engendering livelihoods with the MP State Rural Livelihoods Mission and the NRLM. And she's also been a national advisor to the commissioners appointed by the Supreme Court of India. She's a founder member of SAFA and MACAM, and currently she's also associated with IWH. She's leading a pilot for us and for the Bill and Melinda Gates Foundation on piloting gender resource centers in Madhya Pradesh. Sejal, very hearty welcome and thank you for joining. Bahut bahut dhanyavaad. And finally, we have Dr. Renu Golwalkar. She's the Director of Gender, Youth and Social Inclusion in a global capacity with Engender Health. She provides technical leadership and support to Engender Health program countries in Asia and in Africa on integrating gender, youth and social inclusion in their programming. She has a PhD in sexual and reproductive health for young people and more than 18 years of experience in the field of gender transformative change in the context of women's economic empowerment. Renu, welcome and thank you so much for joining the panel. Lakshmi ji, I'll start with you and I would request, if possible, if you could just speak both in Hindi and English, and if not, then I will convert in Hindi as well. Lakshmi ji, what is the concept of gender mainstreaming and how is it applicable to NRLM to start with? Thank you very much for having me part of the Gender Samvad. I'm so delighted to hear all the senior government officials, actually expressing about the program and also talking about their vision for the program. And also several women who have spoken about their life experiences. I'm so impressed and so happy to be part of this platform and also listen to all of them. I'll make sure that I'm going to attend all the Samvads and see how I can learn and also, you know, enhance my own knowledge. When we use the word gender mainstreaming, very often it sounds like some kind of nuts and bolts that need to be taken into consideration. However, what it basically means is, have we thought about gender across the entire spectrum of a particular policy, program, or a project? So right from the design of the program to the basic understanding about how are we thinking about gender needs, gender interests, and how is the program actually structured in order to factor in participation. In this case, we're talking about women. It could also be men. It could also be individuals who don't necessarily conform to the gender binary. So across the spectrum, the gender participation and their representation. And while we think of all these, the most important part also is, what is the gender transformative ideas that we actually have? So when we think of these together, that is when that becomes basically the broader framework or parameter that continuously enables us to look at whether we actually are doing what we said we will do and actually are achieving what we wanted to achieve. तो अगर हिंदी में यही मैं बताना ट्राई करती हूँ, इतना मस्त हिंदी नहीं आता है, मुंबई का हिंदी बोलते हैं हम. तो जब भी हम एक विषय के बारे में सोचते हैं या कुछ प्रोजेक्ट के बारे में सोचते हैं या पॉलिसी के बारे में सोचते हैं,
वो प्रोजेक्ट में हम जेंडर के विषय, या यहाँ हम खास करके विमेन, महिलाओं के बारे में बात करते हैं, तो इनके बारे में हम शुरुआत से लेके लास्ट तक सोच रहे हैं कि सब प्रोजेक्ट प्लानिंग होने के बाद औरतों को क्या इसमें हो सकता है करके सोच रहे हैं। समझिए, आप एक इमारत बना रहे हैं और वो इमारत कौन इस्तेमाल करेगा? हम आप सोचेंगे कि लोग इस्तेमाल करेंगे, और लोग के हिसाब से कौन होगा? ज्यादातर हर फ्लोर में आप टॉयलेट्स जब बनाते हैं, आदमियों के हिसाब से आप टॉयलेट्स बनाएंगे, ये सोचेंगे नहीं कि औरत भी आएंगे, औरत को भी टॉयलेट्स होना चाहिए। तो बाद में एक पूरा जेंट्स टॉयलेट्स ये बन जाता है पिसपॉट्स के साथ, उसमें आप औरतों का एक बोर्ड लगाते हैं, वो भी 4 माला का बिल्डिंग है, तो एक माला में आप कहीं एक विमेन का टॉयलेट बनाएंगे। तो इसका मतलब है कि वो इमारत का प्लानिंग से ही आप नहीं सोच रहे हैं कि विमेन भी वहां आएंगे। तो अगर हम ज्यादातर अपना बस स्टॉप्स देखेंगे, गार्डन्स देखेंगे, सिटी का हर जो फैसिलिटी देखेंगे, विमेन के बारे में नहीं सोचते हैं। सिमिलरली बच्चों के बारे में नहीं सोचते हैं, डिजेबिलिटी लोगों के बारे में नहीं सोचते हैं। तो ज्यादातर प्लानिंग जो होता है मेल सेंट्रिक होता है, आदमी के नजरिए के तरह से, और मेन मेनली उनका वो पब्लिक स्पेस में रहेंगे करके सोचेंगे। और एक छोटा एग्जाम्पल देती हूँ। आई ऑल्सो नो देर आर लॉट्स ऑफ पीपल फ्रॉम हियर हु आर फ्रॉम आंध्र प्रदेश इन तेलंगाना, एंड आई स्पीक तेलुगु। आई कुड हैव जस्ट टेकन ऑफ इन तेलुगु, बट आई हैव स्पोकन इन हिंदी। सो इफ यू देर इज अ लिटिल टाइनी कंट्री कॉल्ड जॉर्जिया, एंड जॉर्जिया इज वन ऑफ द अर्स्टवाइल कंट्रीज इन द USSR। एंड एज अ नेशन दे हैव एक्चुअली डिक्लेयर दैट वायलेंस इज गोइंग टू बी कंसिडर्ड एज अ पब्लिक हेल्थ इश्यू एंड एज अ नेशनल इश्यू। एंड इन ऑर्डर टू देन एड्रेस वायलेंस, इट वॉज नॉट सीन एज अ लीगल मैटर, इट वॉज नॉट सीन एज अ पुलिस मैटर, लॉ एंड ऑर्डर इश्यू, और इट वॉज नॉट सीन प्योरली एज अ हेल्थ इश्यू। वॉट दे हैव डन इज दे हैव रिकोगनाइज दैट वेन वायलेंस अगेंस्ट वुमेन हैपन्स विद इन हाउस होल्ड, इट एक्चुअली कॉन्ट्रीब्यूट्स टू वेरी ह्यूज लॉसेस इन टर्म्स ऑफ प्रोडक्टिविटी ऑफ वर्कर्स, मेल वर्कर्स एंड फीमेल वर्कर्स। बिकॉज लेट्स से मेन हु इन्फ्लिक्ट वायलेंस, इट्स नॉट दैट दे इन्फ्लिक्ट वायलेंस एंड गो टू वर्क एंड आर एबल टू डू देयर जॉब वेरी वेल, दे ऑल्सो आर हैविंग सीरियस इश्यूज इन टर्म्स ऑफ वॉट इट डज टू देम, राइट? साइकोलॉजिकली दे आर सीरियसली अफेक्टेड विद दैट लेवल ऑफ मिसबिहेवियर दैट दे इन्फ्लिक्ट ऑन वुमेन एंड चिल्ड्रन, सो दे डोंट परफॉर्म वेरी वेल एट द वर्क प्लेस। सो violence related initiatives were taken up at workplaces, and because children who are exposed to violence, you know, also do not perform well in schools, so at the school level also they brought in several initiatives to deal with, you know, children exposed to violence and what happens to them. And then you have the entire public health initiative apart from the police, etc. So by taking it up at this level and this scale and integrating this as a component across their entire programming, they could bring down violence against women in a very big way. Okay, so one can come up with many many more examples. Probably you can you know, translate what I said about Georgia and Hindi whenever there's time, but let's say this is in a nutshell how do we look at gender mainstreaming. And when you also hear women speaking, beyond the key points that we make about gender mainstreaming, you know, in terms of structures, in terms of the content, in terms of the practices, in terms of accountability, in terms of monitoring and all that, you also hear talking about man samman. Okay, no gender mainstream tool will tell us that women should start experiencing man and samman. Okay, that sense of dignity, identity, feeling like a human being, feeling like an individual, feeling like a citizen, and having their entitlements not because somebody is giving to them, but because they are human beings and they are citizens of this country. I think that we should really achieve, and that's when we can say gender mainstreaming is actually happening. Yeah.
थैंक यू लक्ष्मी जी. आई वेरी क्विकली ट्रांसलेट द जस्ट जॉर्जिया पॉइंट. लक्ष्मी जी ये कह रही थी कि जॉर्जिया जो पहले अस्टवाइल सोवियत यूनियन का हिस्सा थी, वहाँ पर एक पॉलिसी लेके आए थे कि जो वायलेंस अगेंस्ट वीमेन है और वायलेंस इन वर्क प्लेसेस है वो एक पब्लिक हेल्थ इशू है. इससे जो वर्क प्लेस है उसमें प्रोडक्टिविटी कम होती है, ना केवल महिलाओं की बट पुरुषों की भी, क्योंकि पुरुष जो है उस वायलेंस का हिस्सा रहते हैं. तो इसीलिए इन मुद्दों को शुरू से जो है पहचानना और उन्हें एक पॉलिसी में इंटीग्रेट करना ये बहुत आवश्यक है. ये लक्ष्मी जी हमें समझाने के प्रयास कर रही थी. Sejal, over to you. Drawing on whatever Lakshmi ji was saying, you've also been involved with the GRC pilot in Madhya Pradesh. वहाँ पे हमने देखा है कि जो लोक अधिकार केंद्र आनंदी चला रही है MPSLM के साथ, बहुत सारे जो है entitlements के भी issue आ रहे हैं और कुछ livelihood related भी queries आ रही हैं. और जो आपने समता सखीज जो CRPs हैं उनकी trainings करी हैं, वो भी जो है कुछ livelihood related के किसान credit कार्ड महिलाओं को कैसे मिले, ये जो है काफी उठ के आ रहा है. तो आपका क्या अनुभव रहा है पर्टिकुलरली ऑन जेंडर मेनस्ट्रीमिंग एंड लाइवलीहुड्स, अगर एमपी का एग्जांपल दिया जाए? सीजल आप म्यूट पर हैं. शुक्रिया सौम्या. ये काफी सालों से महिलाओं के सशक्तिकरण पर काम करना NRLM के सारे शायद टीम्स को, स्टाफ को ये जरूर पता है कि हम सिर्फ महिलाओं के साथ काम कर रहे हैं, वंचित वर्गों की महिलाओं के साथ काम कर रहे हैं. इस प्रोग्राम में शायद सरकार की पहली बड़ी योजना की इतनी बड़ी तादाद में टारगेटिंग अच्छी हुई है. इसका एक स्ट्रेंथ रहा है और ना MPSLM ना आनंदी इसको इम्प्लीमेंट कर रही है, एक्चुअली इनकी जो फेडरेशन है, इनके जो वीओज हैं और ऐसे जीज जो इंस्टीट्यूशंस महिलाओं के बने हैं, ये अब जगह ढूंढ रहे हैं कि हम कहाँ पर हमारे विद इन द प्रोग्राम के बाहर हमारी कहाँ आवाज़ और पहुँच की ज़रूरत है. क्योंकि सबसे ज़्यादा पहचान, आई थिंक एक ये जो मल्टी डायमेंशनलिटी ऑफ पॉवर्टी का मुद्दा जो NRLM पहचानती हैं अपने मिशन और मैंडेट में, इसको ट्रांसलेट करना और इन गैप्स को एड्रेस करने के लिए क्या महिलाएं ऑलरेडी लड़ रही हैं और अपने संगठनों की ताकत कैसे इसका इस्तेमाल कर सकें, इस पर एक्चुअली एक स्ट्रेटेजिक इनिशिएटिव होना ज़रूरी है. तो हम महिलाओं के सशक्तिकरण के से आगे जेंडर ट्रांसफॉर्मेशन की बात करें कि जो हुलिया हमारी संस्थाओं में, हमारे स्ट्रक्चर्स में, हमारे सिस्टम्स के जो बैरियर्स हैं जिनसे महिलाएँ को अपने हकों से वंचित रखा जा रहा है, इनको हम कैसे पहचाने, इनको महिलाएं कैसे सीधा एड्रेस करें. और ये सिर्फ अलग अलग आयाम से होते हैं, क्योंकि वंचित वर्ग की महिलाएं हैं. अलका जी ने भी बहुत लंबी बात की कि सोशल प्रोटेक्शन की कितनी बड़ी अहमियत है इकोनॉमिक एम्पावरमेंट में. हम अगर जो वंचित वर्ग की बात कर रहे हैं तो ये आजीविका का देखना पड़ेगा. तो जो क्रिएट और MPSLM और बिहार भी कोशिश कर रहे थे तब, कि हमारी प्रेजेंस सरकार की लास्ट पोस्ट ब्लॉक लेवल पर, तालुका पर होती है. वहाँ सब वर्ग के तहसीलदार से लेकर मामलेदार से लेकर रेवेन्यू, पुलिस, CHC लेवल, पानी, आजकल बहुत सारा महिलाओं का आवर जावर मैं देख रही हूँ कि पानी की ऑफिस और बिजली की ऑफिस पर हैं. तो as a citizen and I think we have to recognize कि अगर जो economic empowerment की बात कर रहे हैं तो आज secretary साहब ने बताया था कि unpaid work का burden, ये सिर्फ महिला पुरुष की बात नहीं है. इस देश में जो बड़ा gap है वो infrastructure का gap है. आप अगर जो 4 से 6 घंटा आपके जो निहित कामों में, पानी, चारा, चाइल्ड केयर के कामों में बिताते हो, तो जायज है कि आप अपने उपार्जन के कामों में उतना कम समय बिता पाओ. तो इन संसाधनों का अगर जो नेगोशिएशन, क्योंकि इनका वास्ता महिलाओं से है, ये सब ब्लॉक लेवल पर लोक अधिकार केंद्र से कर रहा है. तो ये फोरम, एक ब्लॉक जेंडर फोरम की बात करते हैं हम, जहाँ पर कहते हैं कि जनपद के अधिकारी बुलाएं और हर महीने इन महिलाओं से चर्चा
हो कि क्या क्या प्रश्न आ रहे हैं और एक डायरेक्ट एंगेजमेंट ऑफ नेगोशिएटिंग ऑन बेसिस. तो आई थिंक एक जो ट्रस्ट इंस्टीट्यूशंस का ट्रस्ट है, और क्योंकि ये स्टेट प्रमोटेड इंस्टीट्यूशंस हैं, इसमें एक बड़ा स्टेट का स्ट्रक्चर और प्रोग्राम का हिस्सा है, तो ये पहला है कि जेंडर मेन स्ट्रीमिंग में हम सिर्फ घर से लेके हर इंस्टीट्यूशनल एंगेजमेंट की बात करते हैं. तो खुद के इंस्टीट्यूशन स्ट्रेंथ को कैसे लीवरेज कर सके महिलाएं, जिससे वो अपने हक अधिकार अक्रॉस द बोर्ड हर आयाम पर, बैंक से लेकर, बिजली से लेकर, पानी से लेकर, आई किसान पोर्टल से लेके रेवेन्यू, क्योंकि जमीन के मामले इतने बड़े हैं, तो अपनी जमीन के हक को पहचान कर उसको नेगोशिएट करें. और कई सारे जमीन के मामले आपको पता है कि महिलाओं के पुलिस के साथ भी जुड़े होते हैं, विधवा महिला को निकाल दिया, बेदखल कर दिया, या फिर किसी आदिवासी महिला की जमीन गांव में किसी भी आदिवासी ने जब्त कर ली. तो ऐसे मसले जब आते हैं तब एक कॉन्ग्रुएंस चाहिए, और सिर्फ वो एक महिला नहीं लड़ पाती, और तभी ये इमेजिनेशन है कि हमारी हर संस्था, महिलाओं की संस्था और संगठन, वो कैसे उनको ताकत दे अपार्ट फ्रॉम जानकारी, और ऐसे फोरम्स और प्लेटफॉर्म क्रिएट करें जहां महिलाएं स्टेट और सिस्टमिक बैरियर्स के साथ उनको पहचान और एड्रेस करें. और जनरली पिछले एक साल का जो बहुत बढ़िया अनुभव रहा है कि अक्रॉस बोर्ड ये जनपद और कलेक्टर से लेकर सब एंगेज करते हैं, क्योंकि सबको चाहिए कि मसला सुलझे, और जो वंचित वर्गों का आवाज नहीं होता है, तो ये मसला सुलझाने में बोथ पॉलिटिकल स्ट्रेटेजिक गाइडेंस एज वेल एज अ कन्वर्जेंस, ये कई तरह से होता है. बट इसमें जो एक एक बड़ा जेंडर ट्रांसफॉर्मेशन का मुझे जो मौका दिख रहा है कि जो महिलाओं को कर रहे हैं, कि जिनको हम बेचारी या वंचित या जानकार नहीं है, इनकी जानकारी का अभाव है, अब वो जानकार हो रही है और वो नेगोशिएट कर रही है. तो ये पॉलिटिकल डिसीजन पावर या पोजीशन से नहीं आता है, ये आपके नेगोशिएशन स्ट्रेंथ से आता है, और ये महिलाएं में ऑलरेडी काबिलियत बहुत तरीके से बनी है. एनआरएलएम प्रोग्राम के इन्वेस्टमेंट और कई सारे प्रोग्राम्स के इन्वेस्टमेंट और महिलाओं की खुद की एक आंतरिक भी एक पावर है, जिससे ये प्लेटफॉर्म्स मिलते हैं, जिससे ये एक्चुअली बदलाव को धक्का मारा जाए. बदलाव तो होना ही है, कुछ बदलाव नेगेटिव हो रहे हैं, और उसकी बात भी आगे हमें करनी चाहिए कि और क्या मौके मुझे जो मध्य प्रदेश सरकार के दिख रहे हैं, जो बिग टिकेट नंबर्स हैं इकोनॉमिक एम्पावरमेंट के, इस पर हम कैसे बात करें. बट आई विल स्टॉप हियर एंड यू. Thank you so much, Sejal, and really important, interesting insights, particularly on land. I think in the future, Sambhaj will ask, I think you've been working on tribal land rights, particularly women's tribal land rights in Shyamapur and in MP. So we hope to engage on that in another session. Renu, over to you. I mean, Lakshmiji and Sejal have set the stage. You have also been working a lot on women's economic empowerment and livelihood related initiatives, first in care and now with their gender health. What are the aspects that you think we should not forget while doing gender mainstreaming, particularly if you were to link these women to livelihoods? Yeah, thank you, Soumya, and thank you and everyone for setting the stage. So, मैं जब अभी सभी बात कर रहे थे तो चैट बॉक्स देख रही थी, कुछ लोग रिक्वेस्ट कर रहे हैं इंग्लिश में बोले, कुछ हिंदी में, तो मैं कोशिश करूंगी इंग्लिश हिंदी इन दोनों में अपनी बात रखने के लिए. तो मैं कुछ साल पहले तमिलनाडु में एक प्रोजेक्ट से जुड़ी थी जो कि वुमेन्स एम्पावरमेंट इन माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस पे काम कर रहा था. एंड दिस प्रोजेक्ट वॉज, इट हैड सम सक्सेसेस एंड सम लर्निंग्स फॉर अस. So a part of the capacity building, we used to conduct trainings on financial products, machines to reduce drudgery. And some women were not allowed by their husbands to go for these trainings. As a result, not all women could receive the training as planned. And some women reported that though they were earning well, but they were not able to decide on where and how to spend the money and that they earn. And the income was largely controlled by husbands and in-laws. There were also some women who reported that their husbands were supporting them in the business. So my
क्विकली इसको हिंदी में भी बता देती हूँ। तो इस प्रोजेक्ट में हम औरतों के साथ में फाइनेंशियल लिटरेसी और उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग, किस तरह से फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स और मशीन्स को यूज करें, इसके ऊपर कर रहे थे। और कई औरतों ने ये भी कंप्लेन किया कि उनके हस्बैंड्स उनको अलाउ नहीं करते ये ट्रेनिंग्स अटेंड करने के लिए। कुछ महिलाओं ने कहा कि हम जो अर्न तो करते हैं पर उस अर्निंग पे हम हमारा कंट्रोल नहीं है, हम ये नहीं डिसाइड कर सकते कि हम वो पैसे कितना बचाएं, कहाँ पे इन्वेस्ट करें या कहाँ पे खर्च करें। कुछ महिलाओं ने ये भी बताया कि उनके हस्बैंड्स बहुत सपोर्टिव हैं और उनको बिजनेस में हेल्प भी करते हैं। तो ये तमिलनाडु का एक प्रोजेक्ट था जिसके साथ मैं 5-6 साल पहले जुड़ी थी। मैं इस एग्जाम्पल को इसलिए यहाँ शेयर कर रही हूँ बिकॉज there are some learnings from this. One is that women's economic empowerment is not only about women earning money and us training them to start a business or join a self-help group and save. It's also about women's agency to exercise their choice, rights, and decision-making about what they want to do with their income, how much and where they want to save and invest. So, सबसे पहला बात ये है कि वुमेन्स एम्पावरमेंट, वुमेन्स इकोनॉमिक एम्पावरमेंट का सिर्फ ये मतलब नहीं है कि महिलाएं पैसे कमाने लगे और हम उनको ट्रेन करें, किसी बिजनेस के साथ जोड़ें या किसी सेल्फ हेल्प ग्रुप के साथ जोड़ें। महिलाओं का इकोनॉमिक सशक्तिकरण का ये भी मतलब है कि महिला का कितना कंट्रोल है अपने खुद के चॉइसेस पे, कि वो किस तरह का व्यापार या बिजनेस करना चाहती है, उससे जो उसकी कमाई होती है उसके ऊपर वो किस तरह से खुद निर्णय ले पाती है कि उसको कहाँ पे सेव करना है, कहाँ इन्वेस्ट करना है। दूसरी इम्पोर्टेंट बात ये है कि सिर्फ महिलाओं की इकोनॉमिक स्किल्स और वोकेशनल स्किल्स पे ही इन्वेस्ट ना करके, जो कि अभी कई महिलाओं ने शेयर भी किया, सेजल ने भी शेयर किया, लाइफ स्किल्स, नेगोशिएशन स्किल्स, एसर्टिव स्किल्स, कम्युनिकेशन स्किल्स, डिजिटल स्किल्स, ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है। खासतौर से अभी कोविड और पोस्ट कोविड वर्ल्ड में हम देख रहे हैं कि जो डिजिटल डिवाइड है, जेंडर डिजिटल डिवाइड, वो एक ऐसा नया मुद्दा है जिसपे अभी हमें और ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा। सो वी ऑल्सो नीड टू फोकस ऑन, इन एडिशन टू फाइनेंशियल एंड वोकेशनल स्किल्स फॉर वुमेन, फोकस ऑन देयर लाइफ स्किल्स फॉर नेगोसिएशन, communication, assertive skills, and digital skills. A third element from this case study, which I wanted to highlight, is engaging men is important. To address women's economic empowerment, we cannot ignore the underlying barriers related to gender stereotypes and norms of a patriarchal society, where men see themselves as breadwinners and head of the family, and women as caregivers, mostly unpaid care work. So it's important to engage men by challenging negative notions of masculinity and power rather than reinforcing the gender power dynamics. Similarly, we also need to engage with women and families and communities to create an enabling environment where women can exercise their economic and livelihood choices without the fear of any backlash. So, जो दूसरा मुद्दा important है इस case study में वो ये है कि हमें वुमेन्स इकोनॉमिक एम्पावरमेंट की इस इनिशिएटिव में पुरुषों को नहीं भूलना है। ये बहुत जरूरी है कि एक पेट्रियार्कल समाज जहाँ पे जेंडर के बहुत सारे स्टीरियोटाइप्स, बहुत सारे नॉर्म्स हैं, जहाँ समाज ये मानता है कि पुरुषों का काम है पैसे कमाना, पुरुष जो है वो परिवार के हेड हैं और महिलाओं का काम है सिर्फ केयर प्रोवाइड करना, ऐसे समाज में अगर हम महिलाओं की इकोनॉमिक एम्पावरमेंट पे काम कर रहे हैं तो पुरुषों को साथ लेके चलना होगा, ताकि महिलाओं को विरोध का सामना ना करना पड़े, ताकि महिलाओं को उनके परिवार और हस्बैंड से सपोर्ट मिले बजाय कि उनको बैकलैश का सामना करना पड़े। और दूसरा एक इम्पोर्टेंट मुद्दा है कि बहुत सारी वल्नरेबल और मार्जिनलाइज्ड वुमेन है। So what about vulnerable marginalized women? Just because they are engaging with women's group, does that mean that the group also has equal participation of vulnerable and socially marginalized women? So the program needs to be intentional in identification, representation, participation, and voice of marginalized women. And here I'm talking specifically about single women-headed households,
women from scheduled caste, scheduled tribes and minorities, women living with HIV or disability. So it's important to include their perspectives, issues and priorities. And through a process of co-designing with vulnerable women's group, we shouldn't assume that we know all their challenges and priorities, and thus the importance of listening to their voices and their voices then informing our program design. So ek aur ahem cheez hai ki hum jin bhi samuhon ke sath kaam kar rahe hain, hame jaan boojh ke apne aap ko train karna hoga ye dekhne ke liye ki kya un samuhon mein pichde varg ki mahilaen, vanchit mahilaen, jaise ki single women households, women जो कि HIV या disability के साथ जी रहे हैं, क्या वो भी इन समूहों में हैं? और आखिरी चीज जो मैं कहना चाहूंगी सौम्या, वो है कि we need to understand how to measure women's economic empowerment through ongoing monitoring and evaluation. We know so many cases of women who earn, but their husbands or in-laws have their ATM cards or checkbooks. And what happens when women don't agree to the demand of giving money for alcohol or gambling? So it's important to design gender transformative change focused interventions with an equally important to engender indicators to measure women's economic empowerment. We can use things like gender markers, which are used as ongoing monitoring tool. So jo aakhri baat main kehna chahti hu ki hum jo bhi women's economic empowerment ke projects implement kare, उसमें हम सोच समझकर विमेन्स इकोनॉमिक एम्पावरमेंट के इंडिकेटर्स क्या होने चाहिए, हम कैसे उसको मेजर करेंगे, उसको हम ध्यान में रखें और ऑनगोइंग मॉनिटरिंग जरूर करते रहें. थैंक यू सौम्या. सौम्या, यू आर ऑन म्यूट. Sorry, thank you, Renu, and all very insightful comments, particularly on monitoring and evaluation and also looking at vulnerable women within the larger group of women. I think this is an issue that NRLM is now taking up very actively, as you saw in the case study of the witch hunting survivor. But I'd like to go back to Lakshmi ji. Lakshmi ji, you've been associated with Mahila Samakhyas and also in the National Gender Resource Group. What is it that you think that in terms of, you know, functioning, what are the areas of NRLM where we think we can become more aware of gender, where we are not as yet as much aware of gender? Which areas do you think are still lacking? Yeah, thanks. Actually, this is quite a conundrum in the sense NRLM works with women and we have to really be conscious about bringing gender center stage, you know, and very often when any program focuses on women, we automatically think then that is a gender program. So what happens is it's a gender specific program and we need to make efforts to see that it becomes a gender transformative program. सो हमेशा जब हम प्रोजेक्ट कैसा काम कर रहा है और उसका सक्सेस क्या है हम देखेंगे, तो कितने ग्रुप्स बन गए हैं, कितने ग्रुप्स बैंक्स के साथ जुड़ गए हैं, कितना पैसा ये लोग इकट्ठा कर रहे हैं, कितना लोन्स ले रहे हैं, कितना लोन्स का वो सर्कुलेशन जो है वो कितना रैपिडली सर्कुलेट हो रहा है और वो अमाउंट कितना बढ़ रहा है, कितना रेगुलरली मीटिंग्स हो रहा है, इस टाइप का न्यूमरिक क्वांटिटेटिव मेजरमेंट्स के हिसाब से ग्रुप्स का सक्सेस मेजर करते रहते हैं. पर हम ये सोचना चाहिए कि कैसे हम ट्रांजैक्शन से ट्रांसफॉर्मेशन को शिफ्ट होंगे. हाउ डू वी मूव फ्रॉम मॉनिटरिंग ट्रांजैक्शंस टू टू असिस्टिंग वेदर देर आर प्रोसेसेस that can contribute towards transformation. That is the difficult part. And I'm glad we are asking these questions about how do we bring gender back into a program that's focused on women. I would really be happy to be part of this large program to do more micro studies to be able to capture those. But at a broad level, if I were to say, there are within the NRLM, like the SERP and other programs, a lot of verticals. And all verticals have their own monitoring indicators.
And very often the convergence between these verticals itself is a very big problem. And can we actually bring convergence between the verticals, where gender becomes a very important lens through which all those verticals are being assessed? You know, I think that's one important part. And then the second part, as I said, monitoring of the progress of the work of all the groups, you know, VIVOs and then federations and all, necessarily need to be looking beyond numbers of the kind that I've already mentioned. So then the third thing I would like to say is, are there gender action plans? You know, I know lots of village organizations, you know, under the Serpilgu model, clearly had a gender agenda. And when they begin the program, they have to have their usual, you know, song that they sing, and then take on the gender agenda first to discuss what's going on in their village. Are there any issues of concern that they have on gender? You know, issues of violence or girls being dropped out or some girl who's going to be married early, so on and so forth. So there's a clear gender agenda, including a lot of social agenda, like, are there people who are hungry in the village? You know, are we doing enough to make sure that nobody is hungry in the village? So when women were asked to actually do a vision for the village, they did a vision saying violence-free villages are villages for everybody. You know, they are for good for women, children, and for everyone. So how do we create violence-free villages as a gender agenda? So is there a gender agenda going on? Is there a gender action plan necessarily there? Do all groups, when they meet, are they only talking about thrift credit loan? Kitna paisa liya, kitna paisa diya, mera book mein entry hua ki nahi ke badle mein, aur baaki cheez baat kar rahe hain ki nahi? Okay, how much time do women get for themselves to engage about issues that are of importance to them, not about pulling out a little bit of time from their domestic work to come and do the attend the meeting and run away? Okay, so I think the gender agenda is one very important point. And the other thing is, when we're talking about livelihoods, NRLM essentially, let's say, is about livelihoods, then what kind of livelihoods do women have? So we have in this meeting, women who spoke about having their own, you know, collective, I mean, farmers, producers cooperative, and how they are doing very well, or a woman who is a mason now, so on and so forth. So whatever economic activity is being taken up, you know, how is it actually linked to the larger markets? And how sustainable is this livelihood that tomorrow, if NRLM closes, these women can still do things on their own? You know, so does NRLM have an exit plan where it actually launches all the women communities, institutions, which can actually function democratically and gender equally, whether there are program people or not, whether somebody is monitoring or not? You know, so what kind of indicators do we have to have in place in order to ensure sustainability? Okay, and then, you know, as Renu also mentioned, when do we bring men and boys? You know, we always have a concern that project ka jo paisa hai, wo women ke upar focus hai. Agar hum men and masculinities ke baare mein baat karna chahte hain, to project ka paisa nikal jayega baaki cheezon ke baare mein. Ye kaafi soch discussion hota rehta hai. Par ye discussion shayad women ke zariye hi karna chahiye, taaki aage chal ke, along with these women, future jo hai, jo डॉटर्स है, डॉटर्स इन लॉ है, उनको ये जेंडर नॉर्म्स का जो बैरियर्स है वो होना नहीं चाहिए. यू नो, वी शुड हैव अ जेंडर ट्रांसफॉर्मेटिव सोसाइटी वेयर वी डोंट हैव टू कीप सेइंग वी नीड अ वुमेन स्पेसिफिक प्रोग्राम टू चेंज थिंग्स बिकॉज वी ऑलरेडी हैव एंटर्ड इनटू अ इक्वल वर्ल्ड, राइट? तो उसके लिए क्या हो रहा है मेन? और बिकॉज पहले भी जब हम महिला समाख्य प्रोग्राम में भी देखा है कि औरतों का काम बढ़ गया है और आदमी लोग बैठे हैं कि क्या हम क्या कर सकते हैं, यू नो, क्योंकि हर प्रोग्राम विमेन के थ्रू ही जाएगा. पंचायत है पर एसएचजी के जरिए ही बहुत सारा पार्टिसिपेंट्स और प्रोग्राम इम्प्लीमेंटेशंस भी होता रहेगा. फिर मेन का क्या काम है? वो लोग बैठ के बोलेंगे चलो आप काम कर रहे हैं ना, और काम करो. जैसे घर में होता है अनपेड लेबर, अभी बाहर का भी अनपेड वर्क और गवर्नमेंट का भी बहुत सारा वर्क एसएचजी विमेन करते हैं. तो जो भी काम बहुत अच्छा काम करते हैं उनको काम बढ़ता है,
ओके तो हम कैसे चेंज करेंगे ताकि सब लोग अच्छा काम करेंगे, ऐसा जरूरी नहीं काले औरतें ही ज्यादा अच्छा काम करेंगे और बाकी लोग बैठ सकते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए. सो दैट्स अनदर पॉइंट दैट आई वांट टू ब्रिंग इन. एंड आई थिंक हाउ डू वी एक्चुअली ब्रिंग जेंडर एंड पॉवर्टी एलिवेशन टुगेदर, क्योंकि हमेशा ये आइदर और हो जाता है. पॉवर्टी एलिवेशन के ऊपर फोकस रहता है तो जेंडर ढीला हो जाता है, जेंडर के ऊपर फोकस है तो पॉवर्टी एलिवेशन ढीला हो जाता है. सो हाउ डू वी एक्चुअली एम्बेड बोथ दीज वेरी वेल दैट नोबडी इज नाउ सेइंग दैट जेंडर रिव्यू का अलग करेंगे, अभी पहले फाइनेंशियल इंक्लूजन का रिव्यू करेंगे, या अभी इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग सही हुआ कि नहीं उसका रिव्यू करेंगे, यू नो, और यू नो सशक्तिकरण सही हो रहा है कि नहीं अलग करें. आई डोंट थिंक ऐसा अलग अलग साइलोज में रिव्यूज, अलग अलग साइलोज में इंडिकेटर्स. समवेयर वी नीड टू हैव अ मोर इंटीग्रेटेड अंडरस्टैंडिंग इज व्हाट इज माय सबमिशन. थैंक यू. Thank you so much, Lakshmi ji. Renu, also over to you. You've been talking a lot about even the biases. जो लक्ष्मी जी बोल रही थी कि गांव में भी stereotypes होते हैं, आदमियों का काम ये औरतों का काम है, और जो masculinity के जो gender norms हैं जो इतने पुराने समय से चले आ रहे हैं उन पे काम करने की आवश्यकता है. लेकिन आपने अपने काम में, केयर में भी और इन जेंडर हेल्थ में ये बोला है कि जो स्टीरियोटाइप्स हैं वो ऑर्गेनाइजेशंस में भी चलती हैं, तो उसमें और एनआरएलएम जैसे कि अभी शुरू में बताया गया काफी स्टाफ ट्रेनिंग के ऊपर भी काम कर रहा है, बट इसमें आपकी क्या राय है? हाउ इम्पोर्टेंट इज इट टू ट्रेन स्टाफ इटसेल्फ? या थैंक्स सौम्या. This is such an important aspect and I'm glad that many organizations are now paying attention to this. तो आपके इस प्रश्न को मैं दो भाग में बांटूंगी, एक है पर्सनल एस्पेक्ट और दूसरा प्रोफेशनल एस्पेक्ट. सो मैं पिछले कई सालों से एनजीओज और आईएनजीओ स्टाफ्स की जेंडर ट्रांसफॉर्मेशन चेंज की ट्रेनिंग्स कर रही हूँ. नियरली 1500 स्टाफ को अभी तक ट्रेन किया होगा. एंड one common message that we know that we all are not born in NGOs or organizations which are working for gender equality, right? We are born in families where we grow up, socialize, and learn what it means to be a boy or girl, what it means to be a man or a woman or a transgender through our lived experiences. So हम किसी एनजीओ में या किसी सरकारी संस्था में नहीं पैदा हुए जो कि हम शुरू से जेंडर इक्वालिटी की बात करें. हम सब नॉर्मल फैमिलीज में पैदा हुए, वहीं पे हम बढ़े और हमने सीखा कि एक लड़के को क्या करना चाहिए, एक लड़की को क्या नहीं करना चाहिए, एक औरत को कैसा होना चाहिए, एक एक आदर्श महिला और एक आदर्श पुरुष कैसे होने चाहिए, एक ट्रांसजेंडर को क्या अलाउड है क्या नहीं अलाउड है. ये सारी सोशलाइजेशन होने के बाद में हम किसी सरकारी संस्था या किसी एनजीओ को ज्वाइन करते हैं. सो हम कई बार ये पर्सनल जेंडर स्टीरियोटाइप्स अपने साथ लेके आते हैं जब हम इन संस्थाओं में आते हैं. सो एक एग्जाम्पल है, जब मैं छत्तीसगढ़ में कुछ साल पहले एक एनजीओ टीम की ट्रेनिंग कर रही थी और वहां पे प्रोजेक्ट जो था वो काम कर रहा था महिलाओं के साथ में वाटर कंजर्वेशन, अपने फार्म लैंड को यूज करके किस तरह से वाटर कंजर्वेशन करें. तो वहां प्रोजेक्ट का एक टीम मेंबर था जिसका ये बिलीफ था कि महिलाओं को हल नहीं जोतना चाहिए, नहीं तो बैड लक आता है. ये एक जेंडर स्टीरियोटाइप है जो कि नॉर्थ इंडिया के कई गांवों में है, कई स्टेट्स में है. एक दूसरा एग्जाम्पल था मेरे, जब मैं एक दूसरे संस्था में थी, बिहार में काम करती थी, और बिहार में जब विजिट किया तो एक स्टाफ मेंबर था जो कि एक पर्टिकुलर कास्ट को बिलोंग करता था, तो वो सिर्फ गांव के उसी एरिया में मीटिंग करता था जहां पे कि उसके कास्ट से रिलेटेड फैमिलीज थी, बट अदर कास्ट जो कि गांव के दूसरे एरिया में रहते थे वहां वो मीटिंग करने नहीं जाता था. ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स हैं. कई बार आशा वर्कर्स हैं वो न्यूली मैरिड वेमेन को कॉन्ट्रासेप्शन काउंसलिंग करना प्रेफर नहीं करती हैं क्योंकि उनको लगता है कि नई शादी हुई है तो एक बार तो बच्चा हो जाए फिर हम फैमिली प्लानिंग की बात करें. दीज आर ऑल आवर पर्सनल बायसेस एंड प्रेजुडिसेस अबाउट जेंडर, अबाउट एज, अबाउट सोशल मार्जिनलाइजेशन. सो एंड
हम चाहें या ना चाहें पर हमारे जो पर्सनल बिलीव्स और बायसेस हैं वो हमारे काम के बीच में आते हैं एंड देयरफॉर इट इज इम्पॉर्टेंट फॉर अस टू एड्रेस देम थ्रू इंटरैक्टिव पार्टिसिपेटरी एंड रिफ्लेक्टिव अप्रोच. सो एक संस्था को एक सेफ स्पेस क्रिएट करना पड़ेगा जहाँ पे सारे लोग इंक्लूडिंग अस, जस्ट बिकॉज हम जेंडर स्पेशलिस्ट हैं डज नॉट मीन कि हमारे अपने पर्सनल जेंडर स्टीरियोटाइप्स नहीं होंगे. हर किसी के लाइफ में होते हैं, किसी के लाइफ में ज्यादा होते हैं, किसी के लाइफ में कम होते हैं. बट अगर हम जेंडर इक्वालिटी के लिए काम कर रहे हैं तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि हम अपने अंदर झांके और पहचाने कि हमारे अंदर कौन से जेंडर स्टीरियोटाइप्स हैं जो हमारे काम के बीच में आ सकते हैं और उनको चैलेंज और चेंज करने की कोशिश करें. दूसरा जो है वो प्रोफेशनल एस्पेक्ट है. सो Who are the people? वो कौन लोग हैं जो कि गांव-गांव जाके औरतों महिलाओं के ग्रुप्स के साथ कम्युनिटी के साथ बात करते हैं? वो लोग डेफिनेटली मैं, लक्ष्मी जी और सेजल नहीं है इन आवर डे टू डे लाइफ. वो लोग हमारे फ्रंट लाइन स्टाफ हैं. जेंडर स्पेशलिस्ट लाइक अस, वी गो टू द फील्ड वंस इन अ वाइल, मे बी इफ वी आर वेरी कमिटेड वी गो मोर रेगुलरली. बट जो डेली कम्युनिटीज में जाके महिलाओं पुरुषों कम्युनिटी लीडर्स के साथ में बात करते हैं वो हमारे फ्रंट लाइन स्टाफ हैं. और इसीलिए जितने भी ये जेंडर ट्रांसफॉर्मेटिव चेंज के फ्रेमवर्क्स हैं, मॉडल्स हैं, जेंडर इक्वालिटी क्या होनी चाहिए, उसमें कौन कौन से इनपुट्स देने हैं तो क्या आउटपुट मिलेगा, फिर क्या इम्पैक्ट होगा, ये सारे कॉम्प्लिकेटेड जार्गन्स और टर्मिनोलॉजीज हम जेंडर स्पेशलिस्ट को बहुत अच्छे से समझ आती है और हम इसी लैंग्वेज में बात करते हैं. पर इम्पॉर्टेंट है कि हम इस जार्गन और टर्मिनोलॉजी को थोड़ा सा सिंप्लीफाई करें, थोड़ा सा इसको कॉन्टेक्चुलाइज करें, थोड़ा इसको तोड़ के सिंपल बनाएं, जिसको कि हमारी फ्रंटलाइन स्टाफ जो कि डेली कम्युनिटीज में जाते हैं और डेली उनका यही काम है, इसको उनकी लहजे में उनकी भाषा में उसको सिंप्लीफाई करके समझाया जा सके, ताकि जब वो जाएं काम करने तो उनको ये पता हो कि एम्पावरमेंट कैसा दिखेगा, मेरे समुदाय में एक सशक्त महिला कैसी दिखेगी. एक सशक्त महिला जो कि एक एमएसएमई में काम कर रही है, जब वो एम्पावर्ड हो जाएगी तो वो क्या चीजें कर पाएगी. और उसी तरह से फिर इंडिकेटर्स भी दिखें कि जैसे कि number of women led MSMEs who are able to negotiate selling price of products or number of women who are able to fully control their ATM cards and checkbooks. This is how itna humko contextualize karna padega empowerment ko. So from this background NRLM or SRLM teams ke liye main yahi kahungi ki continuously अपने खुद के पर्सनल बायसेस और स्टीरियोटाइप्स को रिफ्लेक्ट करें, उसको चैलेंज करें और चेंज करें, और फिर देखें कि किस तरह से हमारे पर्सनल पर्सपेक्टिव्स विमेन्स इकोनॉमिक एम्पावरमेंट और लाइवलीहुड इंटरवेंशंस को प्रभावित करती हैं. और हमेशा पूछते रहें कि बड़ा पिक्चर क्या है, हमें बड़ा काम क्या करना है. वॉट विल एन इकोनॉमिकली एम्पावर्ड वुमन इन माई कम्युनिटी लुक लाइक and what is my role in bringing that change. Thanks, Soumya. Thank you so much, Renu. Sejal, you have been doing some of this work that Renu has said, जिसमें आप जो कार्डर बेस है मध्य प्रदेश में IBH के ही प्रोजेक्ट के अंदर में आप ट्रेन कर रही हैं जो फ्रंटलाइन स्टाफ हैं, उन्हें सबदा सखी कहते हैं, जो वहाँ पे ग्रुप लीडर्स हैं और जो कार्डर बेस में अभी ऊपर आके आई हैं. What is it that you think we are doing well? क्या हम अच्छा कर रहे हैं और क्या हम और अच्छा कर सकते हैं? तो दो चीजें मुझे फिर से कहना है. I don't know whether I spoke in Hindi or English the last time and I can start in the other language. So one of the things is that if we have to reduce unpaid work, we have to mobilize all resources to kind of create the infrastructure. This is not only about men and women, this is really about the lack of infrastructure. जो कार्यरत महिलाओं को चाहिएगा, ये पानी होगी, ये बिजली होगा, ये सेफ ट्रांसपोर्ट होगा और ये क्रेशेज होगा. और सबसे ज़्यादा महिलाएं जब संगठित हो रही हैं तो हमें दिख रहा है कि पंचायतों में इसका आर्बिट्रेशन हो रहा है. पानी कब आएगा, कहाँ आएगा, कैसे कंट्रोल होगा, इन चीज़ों की ज़रूरत बहुत है. और दूसरा जो बहुत बड़ा खर्च हम देश भर में जानते हैं
वो है प्राइवेटाइजेशन ऑफ हेल्थ एंड एजुकेशन. ये दोनों यूनिवर्सल सर्विसेज हैं और इस पर बहुत बड़ा काम कर सकते हैं अगर जो हम संगठित हो गए. तीसरा जो बड़ा काम है, बहुत सारी महिलाएं ऑलरेडी ये डीएम तोड़ रही हैं और खास करके एकल महिलाएं, उनके पास और कोई चारा नहीं है. सामाजिक नियम तोड़ना, अपनी जमीन मांगना, बाहर निकलना, विधवा महिला का सच के निकलना, काम के लिए बाहर निकलना, भागीदारी लेनी, घूंघट छोड़ना, रोज महिलाएं नियम तोड़ रही. तो ये जो नियम तोड़ने का जो एक बैकलैश होता है और उसका एक कंड्यूसिव एनवायरनमेंट होता है कि ये सही है तोड़ना, ये अच्छी औरत ये है जो खुल के बोलती है, अच्छी औरत ये नहीं है जो चुप है या सहम के रहती है या हाँ में हाँ बुलाती है. अच्छी बुरी औरत का ये जो कॉन्स्टेंट डायलॉग चलना है, उसका कहीं तो सपोर्ट मिलना है. वो एक इंडिविजुअल महिला का की लड़ाई नहीं हो सकती, वो कार्यक्रम की, सरकार की और शायद इन संगठनों में ताकत है ये बदलने की. दो मुझे पर इकोनॉमिक एम्पावरमेंट में हम बात नहीं कर रहे हैं. दूसरा बड़ा हमारा चैलेंज है कि महिलाएं अनपेड काम कर रही हैं और इनविजिबल काम कर रही हैं. 13 घंटे काम कर रही हैं पर फिर भी हम देश में बोल रहे हैं 20% ही महिलाएं कार्यरत हैं. जो हैं एग्रीकल्चर सेक्टर में वो भी इनविजिबल हैं, क्योंकि वो किसान नहीं जा रही हैं, ना वो मजदूर हैं, अपनी खेती कर रही हैं या खेत मजदूरी कर रही हैं. तो आप मजदूर का दर्जा, एक श्रमिक का दर्जा या किसान का दर्जा नहीं पा रहे. तो ये जो अच्छी कहानी मीना की कही कि मैं मेसन बन गई, अब एक कोऑपरेटिव है, तो एक ऑक्यूपेशनल आइडेंटिटी और उसके साथ स्किलिंग और एसेट बांध के काफी सारा काम महिलाएं कर रही हैं. पर उस काम को अगर जो पेड स्किल्ड और उसको एक मार्केट में खड़ा रहना है, तो मुझे 2-3 चीजों की जरूरत लग रही है जो कार्यक्रम में मुझे मध्य प्रदेश सरकार करता हुआ दिख रहा है. और मुझे लग रहा है हर सरकार अपनी तरह से कोशिश करता होगा, बट मे बी NRLM नीड्स टू थिंक एट अ नेशनल लेवल व्हाट वी कैन डू. दो चीजें, एक है एसेट्स चाहिए. आपके पास ऑर्गेनाइजेशन है, ऑर्गेनाइजेशन के पास क्या एसेट्स है? मध्य प्रदेश में हर CTC, हर CLF और काफी सारे VOs अभी सरकारी मकान ले रहे हैं, उसको ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं, अपनी काम की जगहें, अपनी चर्चा की जगहें, अपनी आजीविका भवन, इंडस्ट्रियल मशीन लगाना, चर्चा की और ट्रेनिंग की जगहें, ये चालू किया. So there are actually assets with the federations of women. इस देश में ये नया नहीं है. सारे पुरुष की मंडलों को, cooperatives को हमने बहुत सारी जमीन, बहुत सारे मकान दिए हैं. हमने ये महिलाओं के इकोनॉमिक कार्यक्रम में सिर्फ क्रेडिट देना या सिर्फ ट्रेनिंग देने का छोड़ दिया. So I think जिस तरह से हम लीवरेज करते हैं, कन्वर्ज करते हैं गवर्नमेंट के रिसोर्सेज को यूटिलाइज करने के लिए, ये एसेट बिल्डिंग इन buildings and technologies in equipment in skills are very essential kyunki mahilaon ke paas ye nahi hai. So one big gap that you can do to converge it, I think every CLF now has a building, they have a training center that they can run, and they can run it on cost basis for their own training. Many of them have industrial machines. Dusra hai, hum badi enterprise ko sochte hain ki हर महिला अपना धंधा करेगी और उसको तोड़ेगी. ये नहीं होता. यू कैन नॉट एंटर अ मार्केट, अ प्राइवेट मार्केट विच इज सो स्क्यूड विथ सच लेस इंफॉर्मेशन. तो क्या क्या शुरुआत हो सकती है? जो मेरे को दो एग्जांपल देने हैं, एक नॉन फार्म का सोइंग है ना, स्टिचिंग. महिला सिलाई करती है, टेलर होता है पुरुष. नाउ व्हेन यू ट्रांसफॉर्म दैट कि इंडस्ट्रियल स्टिचिंग के लिए What is required? तो 2016 में एक कोशिश हुई कि क्या हम स्कूल के यूनिफॉर्म्स, दो जिलों ने शुरू किया. 2016-17 में 3 डिस्ट्रिक्ट, 3,000 महिलाओं ने 1.29 करोड़ का ऑर्डर लेके स्कूल की स्टिचिंग के यूनिफॉर्म कंप्लीट करा. काफी सारे चैलेंजेस दिखे और MP प्रोग्राम सेट टू करेक्ट इट. आप सरकार हो, आप कन्वर्ज करा पा रहे हो, आप NIFT से ट्रेनर्स देके आए, आपने मशीन्स के लिए इन्वेस्टमेंट टाई अप किया DIIC से, जो कोई एक महिला या एक SHG का करना इम्पॉसिबल है एट दिस लेवल ऑफ स्केल. एंड एन ऑपरेशन कैन ओनली बी सक्सेसफुल. आज 2021 में देर आर 49 डिस्ट्रिक्ट, 54,000 वीमेन एंड 330 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट दैट दे हैव इम्प्लीमेंटेड दिस ईयर. सो वी हैव टू लुक एट व्हाट आर द पब्लिक प्रोक्योरमेंट, इज इट गोइंग टू लोएस्ट बिड
And at the end of the day, that woman is some laborer who's getting underpaid wages, or is that enabling our ability to converge? The other big thing that I'm seeing both in Telangana and in Madhya Pradesh, Rabi, पिछले 20-20 के साल में राबी की फसल में 6 जिलों में 18 सेंटर चालू करके 205 महिलाएं प्रोक्योरमेंट में लगी। किसान हो पर आपके पास मार्केट का एक्सेस नहीं था और आपने ये सीखा ही नहीं कि मैं कैसे, तो एक FCI का कॉन्ट्रैक्ट लेके लेबर कमीशन में, हम मानते हैं, बट यू लर्न टू रन अ सेंटर एंड यू 4.4 लाख क्विंटल्स का उन्होंने प्रोक्योरमेंट किया। इस साल राबी में टारगेट है 48 डिस्ट्रिक्ट, 407 FCI सेंटर्स पर 3,331 महिला की ग्रोथ, 40 लाख क्विंटल्स प्रोक्योर करेंगे एंड लगभग 12.484 का कमीशन करेंगे। वेयर इज द नेक्स्ट स्टेप? मुझे जो दिखता है कि हम कह रहे हैं कि किसानी में 70% किसानी महिलाएं करेंगी, पर उस डिसेंट्रलाइज्ड मार्केट को समझना, अब वो छोटे महिला किसान को जोड़ना मार्केट से, जिससे उसको पूरा दाम उसके प्रोड्यूस का मिले, ये अनुभव से तभी, क्योंकि ये पूरी किसानी की ये इतनी बड़ी चर्चा चल रही है कि अगर जो इतने लोग किसानी पर टिके हैं तो महिलाओं का किसानी का बाजार यही होगा। 85% एंड 100% ऑफ एनआरएलएम जिन महिलाओं के साथ बात कर रहा है उन घरों से हैं जो छोटे और सीमांत किसान हैं, तो उनकी प्रोडक्टिविटी बढ़ाने का काम कर रहे हैं, पर उनकी मार्केट्स, उनकी मार्केट की एक्सेस, उनकी पहचान किसान से, जिससे उसको क्रेडिट मिलेगा, जिसको जिससे उसको पीएम किसान योजना का इनपुट मिलेगा, जिससे उसको आई किसान पोर्टल से दूसरी एंटाइटलमेंट मिलेगी, जिससे उसकी जमीन की हकें बनेंगी, ये सब अब कितने दिन और वेट करेंगे? इस देश में इस कानून को आए 50 साल हो गए, and I think we need to have a targeted approach of who are we reaching out to, and it is through this public money for public procurement to women, to the public back and not to the traders. और इसमें कई सारी हमारे पास, हम खुद इतना बड़ा मार्केट है, ये कोई नया ख्याल नहीं है। 1950s में KVIC इसलिए क्रिएट किए थे, आज एक नए प्रकार का एक इंडस्ट्रियल मोड पर, एक ग्रुप लेवल पर एंटरप्राइजेस का सोचकर किस प्रकार का हम कितना कन्वर्ज नेशनली और स्टेट लेवल पे कर पाते हैं, जिससे हम ये एक दरवाजा खोलेंगे और कुछ ही साल में महिलाएं इसको खुद मैनेज कर पाएंगी, ये दिख रहा है। I'll stop. I mean, so in English to summarize, I think the two things on the economic empowerment agenda is, one is of course to look at unpaid work and reallocation to investment in infrastructure, and also really looking at where the expenses are going. They're going in the privatization of health and education, and so uptake and demand of those services through actually creating accountability on the services is a big platform that women's SHG groups can negotiate, and where they need to therefore then negotiate at the block level, at the panchayat level, through the mechanisms they create. And the second is on the economic empowerment, we really need to look at big ticket numbers. We don't need to look at creating a single entrepreneur and looking at the investments and assets that we can leverage as the NRM program in every state through the government-owned buildings, through investments, through different programs, and through getting government contracts for women. I think there are many scope. Sara social forestry ka kaam, jab bhi road banta hai, road ke kai kaamon mein, hum kya mahilaon ko opportunities create kar sakte hain. Look at the big ticket numbers jahan hum public money kharch kar rahe, and the women are there, but there is invisible laborers. A construction mahila labor has no rights in this country, but when a construction contract is taken up, entire social forestry, these are already existing skills that women have. You know, why are we having to give a contractor who in turn will employ the woman somewhere? Every such opportunity, we need to create the assets and the skills and the institutional mechanisms ki hum mahilaon ko ye that women can actually run these enterprises with the support that is required over a period of the 5-6 years. Then only we will actually look at the transformation. Otherwise, we'll be stuck at 20% women's workforce participation. We'll meet again 10 years down the line
and we'll be still rowing that far. Thank you so much, Sejal, and really it's been a very enlightening panel. I think अगर किसी को कोई क्वेश्चन पूछना हो, कोई सवाल उठाना हो, तो आपके पास एक Q&A ऑप्शन है. मैं क्योंकि हम ऑलरेडी 6 बजे से ऊपर जा चुके हैं, तो 3-4 मिनट के लिए आप अगर कोई क्वेश्चन डालना चाहते हैं तो वो क्वेश्चन चैट बॉक्स में डाल दीजिए, ताकि हमारे एक्सपर्ट्स आपको जो है उसका उत्तर दे सकें. और फ्यूचर में आगे जाके हमारा ये ज़रूर प्रयास रहेगा, जूम में एक सुविधा होती है ऑडियो ट्रांसलेशन, तो हम कोशिश ये करेंगे कि साइमल्टेनियस ऑडियो चैनल्स अलग अलग लैंग्वेजेस और भाषा में चले रहें, जिसमें ट्रांसलेटर साइमल्टेनियस ट्रांसलेशन करते रहें, ताकि ये थोड़ा और आराम से ये कार्यक्रम चल सके. तो अगर 2 से 3 मिनट अभी हमारे पास समय है, अगर किसी को कोई भी प्रश्न पूछना है, इफ देयर इज एनी क्वेश्चन प्लीज एड इट इन द Q&A बॉक्स जो आपको दिखाई दे रहा है. और आई वुड आस्क आवर एक्सपर्ट्स ऑफ कोर्स टू जस्ट हैव अ लुक एट द Q&A बॉक्स इफ देयर इज एनीथिंग कमिंग, एंड आई विल आल्सो फैसिलिटेट इट. सो जस्ट फॉर 3 or 4 मिनट्स. It's a big participant group from Andhra Pradesh and Telangana. So maybe if you can ask them to ask any questions in Telugu, I'll be happy to answer. किसी को कोई प्रश्न है लक्ष्मी जी से? If there is any question in Telugu. As I said, going forward, जो हमने वेब पेज दिखाया था, ये NRLM की वेबसाइट पे भी लिंक किया जाएगा और इस पे चैट बॉक्स भी इनेबल किया जाएगा, जिसे IBCB टीम और IVH सपोर्ट करेगी. और उसमें जो भी आपके मुद्दे हैं, हम प्रयास करेंगे कि हम जितने भी एक्सपर्ट्स हमारे से जुड़े हैं उनसे हम कॉन्टैक्ट करें और आपके प्रश्नों का उत्तर दे सकें. There is one particular question that has come, which is that we talk about indicators and monitoring, but how can this be actually achieved? We have a lot of modules and tools, but the workforce at community level, how do they ensure that these indicators are met to ensure women's empowerment? Anybody amongst the 3 panelists who would like to answer? I can take that, Soumya. Sure, Renu. या सो इट्स वेरी इम्पॉर्टेंट, जब हम प्रोजेक्ट में कोई भी इंडिकेटर डिसाइड करते हैं डिजाइन टाइम पे, तो इंडिकेटर ऐसा नहीं होता कि प्रोजेक्ट खत्म होने के बाद मेजर होता है, उससे रिलेटेड एक्टिविटीज को प्रोजेक्ट की शुरुआत से ही इंटीग्रेट करना पड़ता है. एक बेस्ट प्रैक्टिस जो मैंने देखा है अलग अलग संस्थाओं में, कि हम जेंडर से रिलेटेड जो भी एक्टिविटीज है उसको सारे ही एक्टिविटीज के अंदर इंटीग्रेट करते हैं. और ये देखना जरूरी है कि हर एक एक्टिविटी में अगर आपने जेंडर लेंस अप्लाई किया है तो उसका रिजल्ट क्या होगा फ्रॉम अ जेंडर पॉइंट ऑफ व्यू. फॉर एग्जांपल, अगर आप कह रहे हैं कि आपको अपने एक्टिविटी में 10 ट्रेनिंग्स करनी है विमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप के साथ में जेंडर पे, उस 10 ट्रेनिंग के बाद आप क्या देखना चाहेंगे कि कितनी औरतें हैं जो कि अपने घर में खुद फाइनेंशियल डिसीशंस ले पा रही हैं, कितनी औरतें हैं जो घर जाके अपने हस्बैंड्स या फैमिली मेंबर्स के साथ में फाइनेंशियल डिसीजन शेयरिंग के बारे में नेगोशिएशन कर पा रही हैं. तो सिर्फ इंडिकेटर ही नहीं बनाना काफी है, उस इंडिकेटर को अचीव करने के लिए किस तरह के छोटे छोटे इंटरवेंशन, अगर एक मीटिंग भी है तो उस मीटिंग में आपको कौन कौन से मुद्दे डिस्कस करने होंगे ताकि आपका वो इंडिकेटर जो है वो अचीव हो पाए. और दूसरा सबसे इम्पोर्टेंट है ऑनगोइंग मॉनिटरिंग. बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस जेंडर मार्कर यूज करते हैं एज एन ऑनगोइंग मॉनिटरिंग टूल. हर एक संस्था में अपने प्रोजेक्ट्स को मॉनिटर करने के ये टूल्स होते हैं, उनको यूज करते रहना जरूरी है ताकि आपको पता चले कि आपने जो प्लान किया था
हर एक क्वार्टर में जब आप मॉनिटर कर रहे हैं तो क्या आपका प्रोजेक्ट सही रास्ते पे जा रहा है, क्या वो सब कुछ हो रहा है जिससे कि फाइनली जो औरतें हैं उनके अंदर वो एम्पावरमेंट होगी, और अगर नहीं हो रहा है तो कोर्स करेक्शन. सो ऑनगोइंग मॉनिटरिंग एंड एंड लाइन इवेल्युएशन दोनों साथ में चलेंगे, तब हम इंडिकेटर्स को अचीव कर पाएंगे. दो छोटे छोटे सवाल और हैं. एक तो है अराउंड प्रैक्टिसेस, जैसे कि हरियाणा में कि कैसे जो मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है, जो हमने भी एग्जांपल्स दिए, बट इन प्रैक्टिस कैसे इन बैरियर्स और स्टेरियोटाइप्स को चेंज किया जाए. एक और एग्जांपल चैट में आया है कि एक प्रैक्टिस होती है कि जब विधवा की दोबारा जो है शादी कराई जाती है, तो उसमें उसका अगर पहली शादी से कोई बच्चा होता है तो उसे अपने पहले ससुराल में देना पड़ता है, और ये कैसे ये प्रैक्टिस बदली जा सकती है, क्योंकि फिर उसको दुख होता है कि शादी तो हमने करा दी एज अ गुड सोशल एम्पावरमेंट इनिशिएटिव, बट देन व्हाट हैपेंस टू द चाइल्ड फ्रॉम द फर्स्ट मैरिज. And then there's also, there are questions around changing the mindset of men on how to accept. So I'll just take those as a bunch, and then anybody who would like to reply. Yeah, I can take that question. Sure. I mean, actually, you know, we need to also look at these as small steps, and big changes can happen when we start making those efforts where the small steps actually start getting acceptability. So very often then, you know, as Sejal also was mentioning, if a widow woman comes into the open, comes into the public domain, she participates in wedding ceremonies, you know, she probably continues to wear colorful clothes. A lot of these, you know, would create a lot of ripple in the village. But slowly and steadily, if she has an ecosystem where there are more people to support her and understand very clearly and also communicate this to everybody else, that she is an individual and she has a choice to make, and that's her choice. And it's not about, you know, she being a good woman or a bad woman, right? So if these broader conversations happen around these issues, you know, that is when slowly a lot of changes can come. But I would also say that agar ज्यादातर माहौल इट्सेल्फ बहुत टॉक्सिक है, इफ देयर इज अ लॉट ऑफ टॉक्सिक मैस्कुलिनिटी दैट इज बीइंग पुश्ड, यू नो, देन यू वुड फाइंड इट्स रिप्रेजेंटेशंस आल्सो एट द लोअर लेवल. तो विलेज लेवल में भी वो रिप्रेजेंटेशन होता रहता है, तो हमेशा हमको वो एक पुशबैक रहता है. जितना भी हम काम करते हैं एट द नेशनल स्तर पे, बहुत ही बड़ा कुछ हुआ है, you know, around a rape case or around elected representatives not behaving in a gender equal manner, that will have a ripple effect definitely at the village level. So agar hum village level mein hi ye conversations shuruaat karenge, to village itself itna strong banega that it won't be affected by all these happening at the larger levels. So I would basically say we have to continue our efforts without giving up on anything, saying that it's small or big, it's significant or insignificant. Thank you, Lakshmi ji. Just the final, sorry, Sejal, you were saying something. I just wanted to add something. कि ये लड़ाई actually पुरुष और महिला की नहीं है, ये लड़ाई पितृसत्ता की है. ये सारे normative behavior की, और काफी सारे जगह पर ये देखते हैं कि महिलाएं इसको uphold करती हैं. तो जब कुछ महिलाएं मिलके इसको challenge करती हैं, ये support करती हैं, तब उसपे जरूर हमने देखा है कि गांव गांव में इसमें फर्क आता है. कुछ महिलाएं जाके हर वक्त पंचायत में अपना दबाव बनाए रखती हैं, बैठती हैं, एंगेज करती हैं, मिलती हैं, निर्णय लेती हैं, तब ये फर्क गांव समाज में और पुरुषों में भी आता है, और चर्चाओं में भी कि किस पर चर्चा होगी और कौन एक्शन लेगा. सो आई फील कि हमें ये याद रखना है कि ये हम पितृसत्ता की चर्चा, पितृसत्ता की खंभों की चर्चा और उनको तोड़ने की चर्चा, ये हर समय सबके साथ करें, और जो मौके मिले वो जरूर महिलाओं के ग्रुप के साथ करें. अगर जो हमारे एसएचजीज, वीओस और हमारे सीएलएस में इस पर क्लियर पोजीशंस नहीं बनती ओवर टाइम, जब तक विवाद नहीं होगा तब तक पोजीशन नहीं बनती है, जब तक एक्ट नहीं करना होगा कि इस मुद्दे पर इस महिला को लेकर हमें इंटरवीन करना है,
तभी तो टेस्ट होता है, ये किताबी बातों से या वादा ले लेने से नहीं होता, ये तो एक्चुअली इन प्रैक्टिस आप जब उतर कर वो करते हैं एग्जिबिट, एंड आई थिंक दैट्स ग्रेजुअल। और इसीलिए जो कह रहे थे पहले लक्ष्मी और रेणु भी कि ये रोज की प्रैक्टिस में क्या हम इसका एजेंडा हमारे इंस्टीट्यूशन में बना रहे हैं कि इंस्पेक्ट करने का, देखने का और चैलेंज करने का, और यही इंडिकेटर्स अक्रॉस ऑल वर्टिकल्स ऑफ इकोनॉमिक एम्पावरमेंट डालने पड़ेंगे। Thank you, Sejal. And then just one final bunch of questions, which is to play the devil's advocate, that are we also instrumentalizing the groups? क्या हम groups को जो है groups के through कुछ ऐसे agendas जैसे कि livelihoods building है? Is it because now that we have a platform and therefore we are able to do it? And equally, there was another related question, which is that जो हम महिलाओं की training भी करते हैं, जैसे कि सिलाई कढ़ाई, वो काफी कुछ ऐसे लाइवलीहुड्स हैं जो कि घर के ही अंदर होते हैं, तो आर वी रीइंफोर्सिंग सम ऑफ द जेंडर्ड सॉर्ट ऑफ रोल्स एंड कीपिंग वुमेन विद इन हाउसेस? क्या हम उन्हें फिर भी घर की चार दीवारी के अंदर ही रख रहे हैं? एनीबडी, आई जस्ट वांट टू क्लेरिफाई ऑन द थिंग दैट एग्जांपल आई वाज शोइंग देखो वाज एन इंडस्ट्रियल सोइंग वेयर देयर इज अ स्टिचिंग सेंटर एंड अ इंडस्ट्रियल ऑपरेशन दैट कैन टेक ऑन दिस स्केल। सो आई थिंक काम में डेफिनेटली हमें ग्रुप्स, और ग्रुप्स को कोई काम मुफ्त में नहीं करना चाहिए। ऑल द कम्युनिटी बेस्ड वर्क ऑफ एसएचजीज़ देयरफॉर द एफसीआई ऑफ बीइंग अ प्रोक्योरमेंट एजेंट इज अ पेड वर्क। आप अवेयरनेस कर रहे हो कोविड का, इट शुड बिकम पेड वर्क। आप पेंटिंग्स कर रहे हो, अवेयरनेस ड्राइव्स करते हो, मोबिलाइजेशन करते हो इम्यूनाइजेशन के लिए, ये सब पेड सर्विसेज बनेगी, तभी हम इसको इंस्ट्रूमेंटलाइज नहीं करेंगे, नहीं तो हम हर वक्त इंस्ट्रूमेंटलाइज करेंगे। और ये मौके आई थिंक एनआरएलएम कर रहा है, लाइक नरेगा में जितना मोबिलाइजेशन आता है आजकल, काफी सारा कहते हैं कि दिस इज अ लाइक अ प्रोजेक्ट इन विच यू हैव टू पे फॉर मोबिलाइजेशन, बट आई थिंक इट कैन हैपन मच मोर। आई वांट टू क्विकली ऐड टू दैट क्वेश्चन, यू नो देयर आर टू वेज ऑफ लुकिंग एट इट, ओके? वन इज you work on what is the existing skill set that women have, okay? And if their existing skill set is around, you know, cooking, it's around sewing, stitching, etc., particularly women from a certain cadre of classes and castes have been always domesticated, and therefore those are the skill sets, okay, as opposed to many women who work in the fields and all that. So you work with whatever existing skill sets that they have. That's one. And another thing is to look at providing value to what they do. So just because it is work that happens within the domestic confines and it's seen as woman's work, it need not be devalued at all. And if it is now having a marketable value clearly, and it is getting into an economic domain, you know, then why do we still continue to look at it as woman's work? If there are men who are chefs and they are in the hospitality industry, we don't say that, you know, they are doing women's work. Of course, many of them face that stigma and they don't get good prospective grooms, brides, but still, you know, they definitely earn much higher than a woman who is doing that cooking at home, right? So I think the valuation of that work is also more important than making the segregation that this is woman's work, this is men's work. So if a woman does masonry, or she becomes a mechanic, or she becomes an auto driver, that is seen as more a kind of upward mobility, while probably she runs a very large khanavali and she's still seen as doing domestic work. I think we need to change our thinking also about work and its valuation. Thank you, Lakshmiji. And with this, I'm just going to now draw the panel to a close because we are running out of time. But thank you so much to all the panelists. I think from the kind of questions which are coming on the chat group, as well as in the Q&A, there's just a lot of interest from among the cadre base to hear from your experiences. So hopefully when we enable the chat option on the Gender Samvad webpage, we will be coming back to you with some of the queries. Thank you so much. It's really been a very enriching experience. बहुत अच्छा लगा आप सबसे सुन के, और मेरे ख्याल से हमारी बहनों को भी और जो काडर था उनको भी बहुत ही अच्छा लगा, तो बहुत बहुत धन्यवाद।
और इसके साथ मैं सेक्रेटरी सर नीता मैम इफ यू स्टिल ऑनलाइन आई जस्ट वांटेड टू आस्क यू इफ वी कैन जस्ट प्रोसीड विद द वोट ऑफ थैंक्स सो थैंक यू फ्रॉम माय साइड आल्सो थैंक यू वेरी मच थैंक यू यस यू कैन यू कैन क्लोज ऑल राइट थैंक यू यू कैन क्लोज All right, sir. Thank you so much. And I just firstly wanted to thank the Secretary Rural Development, Shri Sinha, Srimati Alka Upadhyay, the Additional Secretary, and the Joint Secretary, Ms. Neeta Kejriwal. They've always been an inspiration for us. And I think it was really heartening. Bahut acha laga unke sare shabd sunke, unki speeches sunke, ki kitna hume gender equality pe aur kaam karna hai. So we hope, ma'am, sir, that you continue to inspire us. And we hope in the next few series, we are able to take up other issues. I also wanted to thank the panelists again, but most of all, I think जो भी बहने और जितने भी कार्डर बेस आज इस प्रोग्राम से इस कार्यक्रम से जुड़ा है उनको बहुत बहुत धन्यवाद जब हम ये प्रोग्राम बना रहे थे तो हमें पता चल रहा था कि अंडमान एंड निकोबार से भी करीबन 100 लोग ज्वाइन करना चाहते हैं और इतनी दूर दूर से करना चाहते हैं तो इससे बहुत अच्छा लगता है कि इस संवाद की ज़रूरत है और इससे जो है काफ़ी लोग जुड़ेंगे एक दूसरे से बेस्ट प्रैक्टिसेस और जो कि मुद्दे हैं उनके ऊपर बहस करेंगे And I also wanted to thank the IBCB team, Ms. Usha Rani, Ms. Seema Bhaskaran, Kavita Maria, all the cadre base that have really helped Niharika for the media. It wouldn't really, ma'am, Usha ma'am, Seema ma'am, have been possible without you to pull this together. And finally, to our stellar IVH team, really thank you. It's the first time we are holding a Zoom webinar, which is with more than 1,000 people, but hopefully we'll in the more sessions that we will have. We will try and devise new technologies. But till then, please remain safe. Aap log surakshit rahein aur bahut bahut dhanyavaad aapka is program se judne ke liye. Thank you so much.